वोट बन गए। हाँ, वोट देंगे। किसको देंगे इस बार? आप ही का देंगे। नहीं, हम तो पत्रकार हैं, हम तो 15 लाख आ तो रहे हैं, पर वो भाजपा वालों के में आ रहे हैं। नहीं, जनता से बात तो जब करेंगे विधायक जी, जब आज तक तो रोड के लिए तो झांके ना, 3 वोट वाले टाइम तो आए कि हाँ जी विधायक जी, और अभी तक झांके नहीं है विधायक। रेलवे आज हमारे पास नहीं है, मेट्रो हमारे पास नहीं है। जय साथियों, यहाँ से भी हमारे बीच में कुछ यहाँ की जनता मौजूद है, इनसे जानने की कोशिश कर रहे हैं इनके किस तरफ रुझान जा रहे हैं। क्या नाम है जी? मुश्तरी नाम है, मुसलमान हूँ, हम किराए पर रह रहे हैं, झाड़ू पोछा कर रहे हैं, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, किराया दे रहे हैं। वोट बन गया आपका? वोट बन गए। हाँ, वोट देंगे। किसको देंगे इस बार? आप ही का देंगे। नहीं, हम तो पत्रकार हैं, हम तो पत्रकार हैं। दीपक भाटी का दे देंगे जी। मेरे जो हाँ, मेरे तो काम क्यों देंगे दीपक भाटी को? हाँ, क्यों देंगे दीपक भाटी को? जब मेरे बना देंगे करके, गरीब आदमी के सहारे लगा देंगे तो कहने देंगे। से बात करते हुए नहीं, जनता से बात तो जब करेंगे विधायक जी, जब आज तक तो रोड के लिए तो झांके ना, 3 साल को तो इसको हो गई है। बीजेपी वाले इनका कार्यक्रम तो देख लो, 3 साल हो गया, पानी भर जाता है गली में, फिर इसमें सारा आप देख सकते हो। जरा भैया कैमरा घुमाना, जरा देखना रोड पर, देखो जरा आप क्या हाल हो रहा है। हमारे इतने बढ़िया विधायक साहब है कि बस वोट वाले टाइम तो आए कि हाँ जी विधायक जी, और अभी तक झांके नहीं है विधायक जी। मेंबर के पास जाते हैं तो मेंबर कहता है देखो जी मैं अपनी माई से रिपोर्ट लगा रहा हूँ, मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ, तो भाई सुनेगा कौन? पार्टी इनकी है तो समाजवादी पार्टी या कांग्रेस पार्टी क्या करेगी? बड़े पद पे इनके लोग बैठे हैं तो छोटे पद पे ये क्या करेंगे? आज तुम हमें देख लो, मैं अच्छा खासा नौकरी करने वाला आदमी था, आज नौकरी छोड़ कर घर पे बैठा हूँ। कोरोना है, कोरोना में बताओ हमारे गाँव में कोई मर गया हो? काहे का कोरोना है? बोलते क्या कोरोना है, कोरोना है। इस चीज़ को बता दो। रोड को देख लो, लाइट देख लो, आए दिन लाइट में परेशानी हो जाती है। क्या क्या सुनने को मिलता है? 3-3 दिन लाइट ना आए, क्या मिलता है कि ट्रांसफार्मर फूक गया। क्या और शहर नहीं है उनमें ट्रांसफार्मर नहीं पूछते? आप ग्रेटर नवेड़ा चले जाओ, ग्रेटर नवेड़ा में अगर जो 8 घंटे के लिए लाइट जाती है तो 8 घंटे के लिए अंदर वहाँ की रिपोर्ट हो जाती है कि हाँ भाई हाँ लाइट नहीं है। क्यों? वहाँ से क्या वो सरकार पैसा दे रही है या वहाँ से उन्हें पैसा मिल रहा है? आपका वोट बन गया है? हाँ जी, मेरा वोट है। तो पिछली बार किसको वोट दिया था? पिछली बार जी भाजपा को दिया था, बीजेपी को, पर इस बार बीजेपी को नहीं देंगे हम। किसको देंगे? इस बार हम देंगे कांग्रेस पार्टी को। इससे बढ़िया पार्टी और कोई नहीं है, क्योंकि इस पार्टी में हमारी जो JRB क्या बोलते हैं भैया उसको, जो देश की वो है GDP 7.5% थी और आज हमारी 0% है। LIC तक की हमारे पास नहीं है, रेलवे आज हमारे पास नहीं है, मेट्रो हमारे पास नहीं है। अभी मैं मेट्रो से आ रहा हूँ, अगर जो आप नॉर्मल चलने का टिकट था वो 10 रुपये था, आज नॉर्मल में 30 रुपये। जब हमारी आज़ादी अभी से ही हमसे छीनी जा रही, अगर हमने बीजेपी को अब की बार जिता दिया तो हमारे पास क्या बचेगा? ठीक। और आप इसको पूछ लो, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर क्या करा है? महिलाओं की सुरक्षा क्या भैया पहले से नहीं थी? महिलाओं के लिए क्या करा है? बोला था कि महिलाओं के अकाउंट में 3-3 हज़ार रुपये आएंगे। बोला तो 15 लाख भी था। बोला 15 लाख था, 15 लाख आ तो रहे हैं, पर वो भाजपा वालों के में आ रहे हैं, हमारे में क्यों आएंगे? गरीब के में क्यों आएंगे? पर 15 लाख का वो जो इस्तीफा है ना, वो ऐसे टांग के डोलेंगे हम। वो 15 लाख रुपए ऐसे आ रहे हैं, यहाँ देखो दिख रहे नहीं होंगे, मेरे बटन शर्ट के लग भी नहीं रहे 15 लाख की वजह से इतने सारे हैं कि मेरे पे 15 लाख रुपए झिल नहीं रहे हैं। अरे भैया 15 लाख की तो छोड़ो, 2000 रुपये तो आए नहीं है पब्लिक के। अच्छा एक बात बताओ, हमें बाहर विदेशों से काफ़ी मदद मिली, मोदी फंड में काफ़ी मदद मिली है, और यहाँ तक कि अगर जो लगाया जाए अब ये हिसाब बैठा था कि अगर जो पर घर पर 2 लाख रुपया दिया जाएगा तो मोदी फंड में इतना पैसा बचेगा, करीबन 2750 करोड़ से ऊपर बताया था बचने वाला। पर हमें क्या मिला? कुछ नहीं। 500 रुपये भी कभी किसी के में आए हैं, किसी के में नहीं आए हैं। आपके आए हैं? मेरे में नहीं आए, जब तो मैं बता रहा हूँ जी। मतलब बेटा न्यार वोट इतना महंगा कर दिया, भैंस में भूखी मर रही है, बताओ क्या खिलावे या महंगाई में। आपका वोट किसको जा रहा है? आपका वोट किसको जा रहा है? हमारे वोट तो जो का कहते हमारे जो मतलब भैंस वैसन को सब। किसको वोट देंगे? किसको वोट देंगे इस बार? जो किसानों के बारे में सोचेगा, मैं बताता हूँ, जो किसानों के बारे में सोचेगा। किसानों के बारे में सोचती है सिर्फ 2 सरकार, समाजवादी और कांग्रेस, और तीसरी सरकार ने क्या करा है? कुछ भी नहीं करा। किसानों का लोन माफ नहीं हो रहा,
वो अडानी महंगाई और कर दी। अडानी और अंबानी का ही लोन माफ होएगा। अंबानी का 6700 करोड़ रुपया माफ हुआ है और किसान का 1 लाख रुपया माफ नहीं हो रहा। बताओ। चलिए कांग्रेस ये मेरा लौंडा था, सही तो बता रहा, मेरी लौंडा आई नहीं, ये तो लौंडे हैं, लेकिन ये किसको जिसको ये दे रहे हैं कांग्रेस को, उसको आप भी देंगे? लौंडा था, जहाँ लौंडा कहेगा दिल देंगे। कांग्रेस समर्थन है। हाँ कांग्रेस को देंगे भैया। चलिए, यहाँ से तो कांग्रेस को रुझान जाते हुए दिख रहे हैं। आप हमारे साथ एक बहन और है, क्या नाम है जी? खुल्ला नाम है जी, मजदूरी करके आए, मजदूरी करके आए। किसको वोट देंगे इस बार? इनको ही का नाम बता रहे भैया, कांग्रेस को देंगे। कांग्रेस को लोग कह रहे हैं, इसलिए कांग्रेस को देंगे। हाँ सभी देंगे हम तो उसको भैया, जो हमारी सब करेगा, मदद करेगा भाई को देंगे। मजदूर आदमी, रोज का खाना रोज का लाना। क्या दिक्कतों का सामना कर रहे हैं आप? है जी, क्या दिक्कतों का सामना कर रहे हैं आप? आदमी है, अब वो कार्ड बनवा लिए 100 रुपए में, उनमें कुछ ना आया। उन्होंने कहा जी 3 आएंगे, फर्क कुछ भी ना आया। लेबर कार्ड में हाँ कुछ भी ना आया भैया, कार्ड बनवा कर बैठ गए, कुछ भी ना आया। यहाँ से अभी और कुछ जनता हमारे बीच में, कुछ बहनें और माता जी हमारे बीच में मौजूद हैं। माता जी, किसको वोट दे रहे हैं इस बार? दीपक चोटी वाले को देना है, कांग्रेस के लिए। वाले को दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं उनको? ये तो हम जो देंगे सुविधा दिखे कि उनको देना पड़े। अच्छा, सुविधा दे रहे हैं। चलिए बहना, आप लोगों का वोट किसको जा रहा है? कांग्रेस भाटी जी को। कांग्रेस भैया मौका तो कहने ना आएगी। तुम कहना ना, हम तो न्यूज़ चैनल से हैं, हम लोगों से नहीं है। बहना, आपको वोट किसको जा रहा है? कांग्रेस पार्टी को ही देना। कांग्रेस को ही देंगे? एक कारण बताएं, कांग्रेस को क्यों? जो सुविधा, जो हमारे लिए सेवा करेंगे वो। क्या परेशानियों का सामना आप लोग यहाँ पे कर रहे हैं? कुछ परेशानी आपको लगती है घर गृहस्थी चलाते हुए, अपने पड़ोस को देखते हुए, कोई ऐसी चीज? ऐसे करेंगे तो देंगे, और जो नहीं करेंगे तो नहीं देंगे। फिर क्या करेंगे? मतलब पार्टी अगर कांग्रेस की आती है, क्या करवाना मांग रहे हैं आप? खाते वाते में पैसा वैसा भी डालेंगे तो करेंगे। अच्छा, सिर्फ पैसा चाहिए और कुछ बदलाव नहीं चाहिए? गली सड़कें सब कुछ चाहिए, सब कुछ चाहिए, गली सड़क सब कुछ चाहिए। अभी सिलेंडर कितने का भरवा रहे हैं? सिलेंडर तो भरा जा रहा है अभी तो ऐसे इतना पता नहीं है। कितने का भरवाते हैं आप सिलेंडर? भरवाते हैं सिलेंडर? नहीं भरवाते? 800 का 800 का पड़ रहा है। चाहते हैं, नहीं चाहते कि सिलेंडर सस्ता हो जाए? चाहते हैं सिलेंडर सस्ता हो जाए। महंगाई, घर तो आप ही चला रहे हैं ना, घर चलाने में भी आपको दिक्कत नहीं होती? होती है। पहले जो सिलेंडर 400-500 का था, वो आज आप 800-900 का भरवा रहे हैं। हाँ। है ना? तो सरकार से और क्या चाहते हैं? बच्चों की पढ़ाई को लेकर, या बिजली कितनी टाइम आती है यहाँ पे? बिजली तो आती है, सही आती है, पर बिजली सही आती है। हाँ। और पीने का पानी यहाँ की फैसिलिटी है? हाँ फैसिलिटी है पानी के लिए। हाँ। और कोई काम ऐसा चाहते हैं जो सरकार बन जाए तो आप कि हाँ ये काम होना चाहिए आपके एरिया से? हाँ, क्या मतलब सरकार थोड़ा सा ये सही कर देवे, बच्चे चैन के लिए, पढ़ाई लिखाई सबके लिए। यहाँ पे सरकारी स्कूल कैसे हैं? हमारे पे तो सही है नहीं, सरकारी स्कूल है ही नहीं। यहाँ नहीं है।